हे गाइस, मैं अभी कोलकाता के होगली रिवर में हूँ। तो यहाँ पे फ़िशिंग कैसे की जाती है मैं आपको पूरी वीडियो में दिखाऊंगा। आप देख सकते हो यहाँ का बेलूर मठ। और अभी हम लोग फिशिंग करने जाने वाले हैं, तो पूरे वीडियो में बने रहना और देखो गाइस। ऑलमोस्ट हम लोग का पूरा जाल गंगा जी में जा चुका है। ये लास्ट है गाइस, ये भी जाने वाला गंगा में। ठीक है, ये गंगा जी में चल गया ऑलमोस्ट पूरा। पूरा नज़ारा देखो गाइस। अब मछली कैसे आता है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। लाइक, कमेंट और शेयर।